क्या आपने कभी सोचा है कि दूध उबलते हुए बाहर क्यों निकलने लगता है, और जब हम पानी को उबालने लगते हैं तो वो क्यों नहीं बाहर निकलता? आइए जानते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो, जल्दी दबा दिया, घंटे में दबा देना। दूध और पानी के उबलने का तरीका थोड़ा कैजुअल होता है, नहीं थोड़ा अलग होता है। दरअसल दूध में 87% पानी होता है और बाकी में प्रोटीन्स, फैट्स, विटामिन, मिनरल्स और कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। तो जब आप दूध को उबालते हो पानी भाप बन जाता है और ऊपर की तरफ जाता है, क्योंकि गर्म हवा हमेशा ऊपर जाती है। और जब आप दूध को उबालते हो तो दूध की क्रीमी लेयर भाप को रोक देती है, जिससे प्रेशर बढ़ जाता है और दूध बाहर निकलने लगता है। और पानी में ऐसी कोई चीज नहीं होती जो भाप को रोके, इसीलिए वो चुपचाप इवेपोरेट होता रहता है और बाहर नहीं निकलता।